यदि आपको अपनी कार से कभी कहीं जाना हो और यदि आपको उस रूट का रास्ता भी मालूम नहीं हो तो आप किसकी हेल्प लेते हो? ऑब्वियसली आप गूगल मैप का यूज़ करते होंगे। लेकिन क्या आप लोग जानते हैं गूगल मैप में जो आवाज़ आपको सुनाई देती है और आपको नेविगेट करती है वो आवाज़ है किसकी? यदि नहीं तो हम आपको बता दें, जो आवाज़ आप गूगल मैप पर सुनते हो वो दरअसल एक महिला की है जिनका नाम है करेन जैकोब्सन, जो ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है और वर्तमान में ये न्यूयॉर्क में एक सिंगर और मोटिवेशनल स्पीकर भी है। दोस्तों, आज से पहले क्या आप इस फैक्ट के बारे में जानते थे? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।